बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 10 जुलाई बुध के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, आज कौन कौन से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है और कल से शुरू होने वाले नए मानसून सिस्टम की वजह से मुल्क के बहुत से इलाकों में गरज चमक तेज़ आंधी के साथ बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तीन रिपोर्ट के मुताबिक आज मुल्क के बेशर इलाके मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। मुल्क के ज़्यादातर इलाके शदीद तरीन हबस की लपेट में रहेंगे। इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, GB के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। शाम रात के औकात में बालाई पंजाब, बलोचिस्तान के ज़ेरी इलाकों, जनूब मशरकी सिंध में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तहम वेदर लवर्स अब से सिर्फ 24 घंटों के बाद बारिशों के नए मानसून सिस्टम की मुल्क में एंट्री होगी, जिसकी वजह से जुमेरात, जुमा, हफ्ता, इतवार के रोज़ कश्मीर, GB, खैबर पख्तूनख्वा के बेशर इलाकों और लाहौर समेत पंजाब के 80% इलाकों में तूफ़ानी बारिशों का इम्कान है। इस दौरान बलोचिस्तान और सिंध के भी बहुत से इलाकों में बारिशें होंगी, जिसकी वजह से गर्मी और हब्बस की शिद्दत में कमी आने का इम्कान है। ताहम आज मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिताब-पटवार, अटक, चकवाल, जेहलम, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, गुजरांवाला, हाफिज़ाबाद, वज़ीराबाद, लाहौर, शेखपुरा, सियालकोट, नारवाल, साहिवाल, झंग, टोबा टेक सिंह, चनियोट, फैसलाबाद, खुशाब, सरगोदा, भक्कर, मियांवाली में चंद एक मकामात पर बारिश का इम्कान है। सिंध के बेशर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। शाम रात के औकात में थरपारकर, उमरकोट, मीरपुर ख़ास, सांगड़ और कराची समेत साहिली इलाकों में हल्की बारिश का इम्कान। दीर, चित्राल, कोहस्तान, शांगला, एबटाबाद, खैबर बाजोड़, नौशहरा, लकी मरवत, कोहाट, वज़ीरस्तान और बनू, डेरा इस्माइल खान समेत चंद एक मकामात पर शाम रात के औकात में बारिश का इम्कान है। बलोचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। तहम शाम रात के औकात में लसबेला, खुशदार, अवारान और पंजगोर में चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। हाज़िर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।